हेलो एवरीवन, वेलकम टू सियाज इंटरनेशनल। आज हम लेकर आए हैं लैपटॉप जो कि डेल का 14 इंचेस का लैपटॉप है, डेल इंस्पिरॉन 14। इस लैपटॉप में जो प्रॉब्लम है आप देख पा रहे होंगे, इट्स अ टच लैपटॉप और उसकी साइड के जो ब्रेजल्स हैं वो डैमेज हो चुके हैं। इट हैज़ अ रैपिड फिक्सिंग जो कि स्पॉइल हो जाती है। तो हमने इसको क्या किया, हमने इसको लेमिनेट किया है टू गिव अ प्रॉपर फिनिश। आप देख पा रहे होंगे इसकी प्रीवियस जो कंडीशन थी वो इस कंडीशन में ब्रेक हो रहा था और इट्स नॉट रिप्लेसेबल, बट येस इट कैन बी फिक्स्ड फॉर एन परमानेंट थिंग जिसको हम लेमिनेशन बोलते हैं। आप देख पा रहे होंगे इट्स विद द प्रॉपर फिनिश और जो इसका लुक भी है काफ़ी इनहांस होके आता है। एंड इवन तो लैपटॉप हमने ऑलरेडी डेमोन्स्ट्रेशन के लिए रखा हुआ है। हियर वी हैड बीन फिक्स्ड एसएसडी हार्ड ड्राइव को हमने कवर केसिंग में कर दिया है, दैट इज कॉल्ड स्कैडी। एंड ये आपका लैपटॉप है जो कि हमने ऑलरेडी डिसेबल कर दिया है। इट्स अ फैन, मदरबोर्ड, यूएसबी, स्पीकर्स, फैन, रैम एंड एसएसडी ये आउटर साइड से लगता है, एंड इवन वाईफाई डिवाइस। थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर चैनल।